क्या आप जानते हैं हम खराटे क्यों लेते हैं? सब्सक्राइब कीजिए नॉलेज ऑफ नेचर फिनोमेनन चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलें। कभी कभी अचानक रात को आपकी नींद किसी कारण से टूट जाती है। अब आपको इसका कारण पता चलता है कि यहाँ पर ये शख्स खराटे ले रहा है, इस वजह से आपकी नींद भंग हो गई है। अब आपको बहुत गुस्सा आ रहा होगा, यही खराटा रहा तुम्हारी नींद टूटने का कारण। आमतौर पर सोते समय खराटे लेने की आदत से न सिर्फ केवल दूसरों को तकलीफ होती है, बल्कि वो व्यक्ति भी इससे परेशान रहता है। अपनी इस अनजानी आदत के कारण उसे दूसरों के सामने यहाँ पर शर्मिंदा होना पड़ता है। ऐसे व्यक्ति खराटे के कारण खुद तो गहरी नींद नहीं ले पाते और दूसरों को नींद अलग आराम करने देते ही नहीं। ब्रिटेन और संयुक्त राज्य अमेरिका में अनेक दंपतियों का वैवाहिक जीवन मात्र खराटे के कारण तलाक में बदल जाता है ना इंटरेस्टिंग? हेल्थ की दृष्टि से खराटे लेना कम खतरनाक नहीं है। धूम्रपान तथा अत्यधिक चर्बी युक्त भोजन करने से होने वाले तनाव की स्थिति में खराटे भी पैदा हो सकते हैं। खराटों के कारण व्यक्ति को निरंतर गहरी और आरामदायक नींद नहीं आ पाती। इससे उसके स्वभाव में चिड़चिड़ापन आ जाता है। अब असली विषय पर आओ, आखिर लोग खराटे क्यों लेते हैं या भरते हैं? क्या ये कोई बीमारी है? कुछ लोग नाक से सांस नहीं लेते, वे मुंह से सांस लेते हैं। जब तक वे जागते रहते हैं, उनके मुंह के अंदर गले के पास वाली त्वचा खींची रहती है। सोते समय ये ढीली पड़ जाती है। मुंह से सांस लेने के परिणाम स्वरूप हवा के दबाव के कारण इसमें कंपन होता है। इसके कारण आवाज उत्पन्न होती है, ये हमें सुनाई देती है। ये खराटे ना दो प्रकार के होते हैं। पहले प्रकार का खराटा सामान्य रूप से सांस लेने पर उत्पन्न होता है। ऊंचे सांस लेने की आवाज सुनाई पड़ती है, इससे नींद में कोई रुकावट नहीं आती। दूसरे प्रकार का घरघराहट वाला खराटा धीरे धीरे शुरू होता है। इसकी गति और आवाज बहुत बढ़ सकती है। इस कारण कमरे के दूसरे लोग भी परेशान हो सकते हैं। सो दोस्तों, आपको आज की वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताइए। और हाँ, ऐसे इंफॉर्मेशनल वीडियो के लिए चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।